दोस्तों, इस गेम में आपको करना कुछ नहीं होता है, बस इस केला की चिकनी लकड़ी को पकड़कर बिना गिरे ऊपर लगी झंडी तक पहुंचना होता है। जो भी ऐसा कर देगा उसे इनाम में जॉन डियर का ट्रैक्टर और ट्रॉली दिया जाएगा। फिर ट्रैक्टर ट्रॉली का नाम सुनकर गांव के सभी लोग यहाँ इकट्ठा हो जाते हैं और एक एक करके आकर इस गेम को जीतने का ट्राई करते हैं, लेकिन कोई भी झंडी तक पहुंच नहीं पा रहा था। तभी एक गरीब किसान आता है जिसे अपने खेतों को जोतने के लिए ट्रैक्टर की जरूरत होती है। आपको क्या लगता है ये किसान इस गेम को जीत पाएगा? लेकिन वो देखने से पहले आप सब सुंदर लड़कियों को तो खूब भर भर के लाइक करते हो, लेकिन आज देखते हैं जो किसान हमारे लिए अनाज उगाता है, उस गरीब किसान के लिए कौन कौन वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और कमेंट में जय जवान जय किसान जरूर लिखना। और ये क्या दोस्तों, ये किसान तो सच में इस गेम को जीत लेता है, मतलब गजब।